कचरा साफ़ करते हुए रोड के किनारे बहुत सारा कचरा जम गया था, जिसके कारण आने जाने लोगों को बहुत दिक्कत हो रही थी। तो ये कचरा साफ़ कराने के लिए जेसीबी 3DX आई हुई है। देखिए जेसीबी 3DX कचरे को साफ़ करते हुए रोड को खूबसूरत बना रहा है। ये जेसीबी 3DX बहुत ही खूबसूरत है और इसको काम करने के लिए जेसीबी को बुला लिए हैं ताकि काम करने में अच्छा हो। जेसीबी 3DX काम के दौरान बहुत अच्छा काम करते हैं और इसका पावर भी बहुत ज़्यादा है, इसलिए इसको काम करने में बहुत अच्छा लगता है। काम करने में अच्छा होता है। जेसीबी 3DX का पावर ही बहुत ज़्यादा है। जेसीबी 3DX बहुत पावर इसका, जेसीबी 3DX का पावर बहुत ज़्यादा है।